देखिए अगर आपसे कहा जाए पेन सिस्टोलिक मेंबर बेस्ट ऑस्कल्टेटेड एट माइट्रल एरिया, माइट्रल वेव रिगर्जिटेशन, पेन सिस्टोलिक मेंबर बेस्ट ऑस्कल्टेटेड एट ट्राइकस्पिड एरिया, ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस। और अगर आपसे कहा जाए पेन सिस्टोलिक मेंबर बेस्ट ऑस्कल्टेटेड एट लेफ्ट पैरास्टर्नल बॉर्डर, वीएसटी। देखिए सिंपल ये चीजें में रखेंगे आप। तो अब आपने यहाँ से कैलकुलेट कर लिया 3 ऐसी कार्डिक एब्नॉर्मलिटीज हैं जिसमें आपको पेन सिस्टोलिक मेंबर मिलेगा, ठीक है। तो अगर आपसे कहा जाए पेन सिस्टोलिक मेंबर एट माइट्रल एरिया तो क्या कहेंगे आप, माइट्रल वेव रिगर्जिटेशन। और पेन सिस्टोलिक मेंबर एट ट्राइकस्पिड एरिया, ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन। और अगर आपसे कहा जाए पेन सिस्टोलिक मेंबर एट लेफ्ट पैरास्टर्नल बॉर्डर तो कहेंगे वीएसटी। पॉइंट क्लियर हो गया आपको। नेक्स्ट देखिए तमाम रिगर्जिटेटिंग रीजन की मेंबर अंडरस्टैंड कर ली ना आपने। अब इसके बाद देखिए वीएसडी की भी अंडरस्टैंड कर लिया आपने। अब एएसडी में क्या होगा, एएसडी और वीएसडी में ब्लड यहाँ पे ज़्यादा आएगा। जब ज़्यादा ब्लड यहाँ से वहाँ गुजरेगा तो मेंबर प्रोड्यूस करेगा ना। इस मेंबर को आप फंक्शनल फ्लो मेंबर एट पल्मोनिक एरिया कहेंगे, मिड सिस्टोलिक मेंबर एट पल्मोनिक एरिया कहेंगे, या इजेक्शन सिस्टोलिक मेंबर एट पल्मोनिक एरिया कहेंगे आप। ये चीज़ क्लियर हो गया आपको। अब लास्ट में क्या बचा, ये क्या बचा, पीडी है, पेटेंट डक्टस आर्टरीओसिस। मुझे बताइए पेटेंट डक्टस आर्टरीओसिस में अब बताएं ब्लड कहाँ से कहाँ पे मूव करेगा। देखिए आप जानते हैं यहाँ का मैक्सिमम प्रेशर 25 है, यहाँ का मिनिमम 80 और मैक्सिमम 120 है। तो बताइए इन एनी केस ब्लड यहाँ से यहाँ पे मूव करेगा ना, एओर्टा से आपके लेफ्ट पल्मोनरी ट्रंक में ब्लड मूव करेगा ना। तो देखिए डायस्ट्री में कम होगा, सिस्टरी में ज़्यादा होगा। जब डायस्ट्री में ब्लड कम इधर आ रहा होगा तो आवाज़ की इंटेंसिटी कम हो जाएगी। सिस्टरी में जब प्रेशर वहाँ बढ़ेगा तो ब्लड ज़्यादा मूव करेगा तो इंटेंसिटी बढ़ जाएगी। तो आवाज़ कैसे सुनाई देगी आपको याद है, जब आवाज़ ज़्यादा तो सिस्टरी, जब आवाज़ कम तो डायस्ट्री। इसको मशीनरी मेंबर कहेंगे आप। अब लास्ट में क्या बचा, माइट्रल वेव प्रोलैप्स। अब मुझे बताएं माइट्रल वेव प्रोलैप्स का अगर आपने मेंबर कैलकुलेट करना तो थोड़ा सा इसको अंडरस्टैंड कर लीजिए। देखिए माइट्रल वेव प्रोलैप्स डॉक्टर ने इन डिटेल डिस्कस करेंगे, जस्ट थोड़ा सा अंडरस्टैंड कर लीजिए। माइट्रल वेव प्रोलैप्स की 3 टाइप्स हैं, माइल्ड, मॉडरेट एंड सीवियर। देखिए माइल्ड में पता क्या होगा, ये आपको माइट्रल वेव, माइल्ड में बस थोड़ा सा प्रोलैप्स होगा, यहाँ पे करेगा और बस यहाँ तक जाकर रुक जाएगा, ये माइल्ड माइट्रल वेव प्रोलैप्स है। मॉडरेट में क्या होगा, स्ट्राइक करेगा थोड़ा सा ऊपर आके रुकेगा। सीवियर में क्या होगा, सीवियर में कुछ ऐसे होगा, पहले स्ट्राइक करेगा अर्ली सिस्टरी में, मिड सिस्टरी में यहाँ जाएगा और लेट सिस्टरी में ये प्रोलैप्स कर देगा। और जब ये प्रोलैप्स करेगा तभी एबनॉर्मल डायरेक्शन में ब्लड फ्लो होगी ना। तो बताएं भाई ये किस फेज में एबनॉर्मल डायरेक्शन ब्लड फ्लो होगी, लेट सिस्टरी में। तो मेंबर का नाम क्या होगा, लेट सिस्टोलिक मेंबर। तो माइट्रल वेव प्रोलैप्स का मेंबर कौन सा होगा, लेट सिस्टोलिक मेंबर। तो ये सिंपल सी कैलकुलेशन अंडरस्टैंड हो गया आपको। अब मैं आपको लिखवा दूँ आपको, अब परेशान हो सर लिखवाए तो कुछ भी नहीं, ये समझा दिया मैंने आपको। अब लिखते हैं वन वन। तो स्टार्ट करते हैं इस ट्राइकस्पिड वेव से। तो ट्राइकस्पिड वेव से स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन मैं आपसे पूछता जाऊंगा, आप बताते जाएंगे और मेंबर आपके सामने आता जाएगा। तो सबसे पहले बात करें माइट्रल वेव की, सॉरी ट्राइकस्पिड वेव की। ट्राइकस्पिड वेव की आप जानते हैं 2 एब्नॉर्मलिटीज, एक आपका स्टेनोसिस और सेकेंड आपका रिगर्जिटेशन। सबसे पहले हम ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस का मेंबर कैलकुलेट करते हैं। तो बताइए इसमें पहला क्वेश्चन अपने आप से क्या करेंगे आप, मैं लीड करूंगा और आप आगे साथ साथ मेरे साथ चलते जाएंगे। इसका मेंबर कैलकुलेट करने के लिए पहला क्वेश्चन क्या करेंगे अपने आप से, ये मेंबर प्रोड्यूस कब होगा। तो आंसर क्या देंगे, जब ब्लड पास करेगा। ब्लड पास कब करना है, कब, सिस्टरी में डायस्ट्री में। देखिए ब्लड यहाँ से यहाँ पे सिस्टरी में आता है या डायस्ट्री में, डायस्ट्री में। देखिए अगर आपने इनको कैलकुलेट करना है कार्डिक साइकिल को जेब में रख के कैलकुलेट कीजिए, अपने पास से कोई तुक्का नहीं लगाना आपने। देखिए एक प्रिंसिपल है, जब आप इंटरनेशनल अब जब वाइवा देने जाएंगे जॉब्स के लिए तो वो आपसे डिफरेंट क्वेश्चंस करेंगे। क्वेश्चन करके आपको साइको एनालिसिस भी कर रहे होंगे, वो देखेंगे ये आंसर करते हुए कितना प्रॉम्प्ट आंसर करता है, कुछ सोचता है, कोई मेंटल प्रोसेसिंग करता है, ये नहीं करता। देखिए मेंटल प्रोसेसिंग कौन करेगा और कब करेगा, जब मल्टी स्टेप कॉन्सेप्ट का आप मल्टी स्टेप का अगर आपसे कोई क्वेश्चन किया जाए तो फिर आपको उसके लिए थोड़ी सी मेंटल प्रोसेसिंग करनी पड़ेगी ना।
थोड़ा सोचेंगे यार, ऐसा करके पूरा स्टेप्स रिकॉल करेंगे। जैसे अगर आपसे मैंने पूछा कि इन हाइपोकैलेमिया की मेन कॉज डायरिया में क्या है, जीआई लॉस या किडनी लॉसेस, तो आपने कैलकुलेट किया कि जब डायरिया होगा तो डायरिया में हाइपोकैलेमिया होगा, ब्लड वॉल्यूम कम होगा, जीएफआर कम होगा, फ्लो फिल्ट्रेट स्लो होगा, स्लोली मूविंग फिल्ट्रेट आपके मैक्यूलर डेंसिटी को स्टिमुलेट करेगा, वहाँ से वो मैक्यूलर डेंसिटी स्टिमुलेट होने के बाद आपके जेजी सेल को स्टिमुलेट करेंगे, वहाँ से रेनिन रिलीज होगी, रेनिन एंजियोटेंसिन को 1 में कन्वर्ट करेगी, 1 2 में कन्वर्ट होगा, एंजियोटेंसिन 2 आगे रीनल कॉर्टेक्स पे काम करेगा, वहाँ से एल्डोस्टेरोन रिलीज होगा, वो लेट पार्ट ऑफ डिसीडी पे काम करेगा, वहाँ से वो पोटेशियम को लॉस करवाएगा, तो हाइपोकैलेमिया हो जाएगी। तो ये पूरा मल्टी स्टेप कॉन्सेप्ट है ना, तो आपको थोड़ी मेंटल प्रोसेसिंग करनी पड़ेगी ना, सोचना पड़ेगा ना। अगर मैं आपसे कहूँ आपका नाम क्या है, तो यहाँ मेंटल प्रोसेसिंग जरूरत होगी, यहाँ बिल्कुल नहीं करनी आपने, ठीक है। तो आपसे जब कोई क्वेश्चन किया जाए तो आपको लगेगा कि जनाब इसका आंसर थोड़ा सोच समझ के देने वाला आंसर, तो फिर थोड़ा सा आप फेशियल एक्सप्रेशन शो करें कि यू आर थिंकिंग सम अबाउट, आप इल्म के समुद्र में गुदरजन हो गए आप, तो आपको सोच रहे हैं, आपको मेंटल प्रोसेसिंग कर रहे हैं, कुछ एक अच्छा सा पढ़ इल्म के समुद्र से कुछ गुदरजन हो गया कि अच्छा सा पढ़ लेके आएंगे आप, तो भाई जितना इल्म का समुद्र गहरा होगा उतनी गहराई में जाना पड़ेगा ना, थोड़ा टाइम लगेगा ना भाई। अगर आपसे कोई एक मल्टी स्टेप कॉन्सेप्ट का एक क्वेश्चन कर दिया गया और आप उसका प्रॉम्प्ट आंसर करने की कोशिश करें तो अगला क्या समझेगा, इससे बस डेप्थ ऑफ नॉलेज ही नहीं है। ये जो रटी रटाई चीज़ें पढ़ के उसमें कुछ बताने की कोशिश करें जो कि चांस से गलत होगा, तो इसका मतलब जब भी आपसे जॉब के दौरान जॉब के लिए इंटरव्यू हो रहा हो तो आपने बड़ा सोच समझ के आंसर करना है, ठीक है। जहाँ पे सोचने की जरूरत वहाँ सोचना, और जहाँ सोचने की जरूरत वहाँ सोचना नहीं। अगर आपसे कोई पूछे नाम क्या है तो वहाँ सोच में पड़ जाए, कोई पूछे बल्दियत क्या, वहाँ सोच में पड़ जाए, तो ये तो काम नहीं करना ना आपने। तो वहाँ ये तो इनके तो आंसर अपने प्रॉम्प्ट करने हैं, लेकिन जहाँ पे आपसे अगर पूछा जाए कि ये माइट्रल स्टेनोसिस है मरमर, ये कैलकुलेट करनी पड़ेगी, तो जहाँ कैलकुलेशन होगी तो वहाँ पे आपको सोचना पड़ेगा ना। तो मुझे बताएं इसमें सोचना क्या पड़ेगा। तो जब भी आपसे माइट्रल स्टेनोसिस की बात की जाएगी तो आपने अपने आप से पहला क्वेश्चन क्या करना है, मरमर प्रोड्यूस कब होगी, तो आंसर क्या होगा, जब ब्लड पास करेगा। तो आप अपने आपसे क्वेश्चन करें ब्लड कब पास करेगा, जब ये ओपन होगा। ये ओपन कब होगा, डायस्ट्री में। डायस्ट्री किस फेज में, मिड डायस्ट्री में। तो मरमर का नाम क्या होगा, मिड डायस्टोलिक मरमर। कोई मुश्किल है आपको, तो लिख लीजिए आप मिड डायस्टोलिक मरमर। मिड डायस्टोलिक मरमर। तो बेस्ट ऑस्कुलेट कहाँ होगी, ट्राइकस्पिड एरिया, ठीक है। अगर आपसे कहा जाए ट्राइकस्पिड एरिया में मिड डायस्टोलिक मरमर ऑस्कुलेट हो रही है तो आपके जहन में क्या आएगा, ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस आएगा ना। अब इस मरमर को आप कैलकुलेट करें, क्वेश्चन करें अपने आप से, ये मरमर प्रोड्यूस कब होगा, आंसर क्या देंगे, जब ये रिगर्जिटेट करेगा। अब अपने आप से क्वेश्चन करिए, जहन में डायग्राम लिख के आए, ये रिगर्जिटेट कब करेगा, सिस्टरी में, डायस्ट्री में, सिस्टरी में। और सिस्टरी की किस फेज में, अर्ली सिस्टरी में। और जब ये अर्ली सिस्टरी में रिगर्जिटेट कर जाएगा तो फिर अर्ली सिस्टरी में भी ब्लड यहाँ गुजरेगा, पास करेगा, मिड सिस्टरी में भी और लेट सिस्टरी में। तो मरमर का नाम क्या होगा, पैन सिस्टोलिक मरमर। तो लिखें इसका मरमर पैन सिस्टोलिक मरमर। पैन सिस्टोलिक। और ये बेस्ट ऑस्कुलेट कहाँ पे होगा, ये बेस्ट ऑस्कुलेट कहाँ होगा, इसी ट्राइकस्पिड एरिया में। क्योंकि आप जानते हैं ट्राइकस्पिड वेल्व की एब्नॉर्मलिटीज, नॉर्मल या एब्नॉर्मल तमाम साउंड कहाँ पे सुनाई देती है, ट्राइकस्पिड एरिया पे। ये चीज़ क्लियर होगी आपको। तो ट्राइकस्पिड वेल्व की 2 एब्नॉर्मलिटीज, उनकी मेंबर्स कैलकुलेट कर ली ना आपने। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं माइट्रल वेल्व की। नेक्स्ट हम बात करेंगे माइट्रल वेल्व। और आप जानते हैं माइट्रल वेल्व की 3 एब्नॉर्मलिटीज हैं। अब देखिए माइट्रल वेल्व की 3 एब्नॉर्मलिटीज कौन सी हैं। तो माइट्रल वेल्व की 3 एब्नॉर्मलिटीज हैं कौन सी, स्टेनोसिस, स्टेनोसिस, रिगर्जिटेशन और लास्ट में प्रोलैप्स, ठीक है। अब 1 by 1 एक एक लीजिए को देखिए, क्वेश्चन अपने आप से करें और इसका आंसर देखें। माइट्रल वेल्व स्टेनोसिस, देखिए अब हम इस वेल्व की बात करें, माइट्रल वेल्व की। ये माइट्रल वेल्व। अब बताएं माइट्रल वेल्व स्टेनोसिस, ये आपकी माइट्रल वेल्व स्टेनोसिस। मरमर प्रोड्यूस कब होगा, जब ब्लड यहाँ से पास करेगा। ब्लड यहाँ से पास कब करेगा, जब ये ओपन होगा। ये ओपन कब करेगा, सिस्टरी या डायस्ट्री में। डायस्ट्री किस फेज में ओपन करेगा,
मिड डायस्टोलिक, तो मर्मर का नाम क्या होगा? मिड डायस्टोलिक मर्मर। लिखिए इसका मर्मर मिड डायस्टोलिक मर्मर। तो ये मर्मर कहाँ पे बेस्ट ऑस्कुलेट होगा? माइटल एरिया पे, माइटल एरिया पे। दिस मर्मर विल बी बेस्ट ऑस्कुलेटेड एट माइटल एरिया। तो ये मर्मर आपको माइटल एरिया पे बेस्ट ऑस्कुलेट होगा, ठीक है। देखिए इससे पहले मिड डायस्टोलिक मर्मर देखा था आपने? यस, इसका था ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस का, ये लिखा था ना आपने। डिफरेंस क्या था? वो ट्राइकस्पिड एरिया पे, ये माइटल एरिया, ठीक है। अब ये मर्मर कैलकुलेट कीजिए जी। पहला क्वेश्चन क्या करेंगे आप? मर्मर प्रोड्यूस कब होगा? तो आंसर क्या होगा? जब ये रिगर्जिटेट करेगा। ये रिगर्जिटेट करेगा कब? सिस्टली में या डायस्टोली में? सिस्टली में। और सिस्टली किस फेज में? अर्ली सिस्टली में। और जब ये अर्ली सिस्टली में रिगर्जिटेट करेगा तो ब्लड पास करेगा अर्ली सिस्टली में भी, मिड में भी और लेट में भी। तो मर्मर कौन सा होगा? पैन सिस्टोलिक मर्मर। तो इसके मर्मर को कहेंगे पैन सिस्टोलिक मर्मर। देखिए अगर आप प्रेडिक्टर लगा के आंसर करेंगे ना, तो जब कभी किसी ने पूछ लिया और आप स्ट्रेस में और आपने रिकॉल नहीं किया रटा, जो आपको जो भी याद है वो बोल देंगे ना, तो जो बोलेंगे ठीक भी हो सकता है, वो गलत भी हो सकता है। लेकिन जब आप कैलकुलेट करके बताएंगे आप, फिर गलत नहीं होगा, ठीक है। तो पैन सिस्टोलिक मर्मर, ये बेस्ट ऑस्कुलेट कहाँ होगा? एट माइटल एरिया। ये बेस्ट ऑस्कुलेट एट माइटल एरिया होगा, ठीक है। हम नेक्स्ट है माइटल वेल प्रोलैप्स। और ये माइटल वेल प्रोलैप्स में मर्मर प्रोड्यूस कब होता है? माइल्ड, मॉडरेट या सीवियर? सीवियर केस में लिखें, सीवियर mitral valve prolapse. If someone is suffering from severe mitral valve prolapse, इसमें मर्मर प्रोड्यूस होगा आंसर? यस। कब? जब ये कंप्लीटली प्रोलैप्स करेगा। और आपने भी कुछ देर पहले अंडरस्टैंड किया कि कंप्लीटली प्रोलैप्स कब करेगा? सिस्टली में या डायस्टोली में? सिस्टली की किस फेज में? अर्ली सिस्टली में, मिड में या लेट में? लेट में। तो मर्मर का नाम क्या होगा? लेट सिस्टोलिक मर्मर। तो देखें ये वाहिद एब्नॉर्मलिटी है जिसमें लेट सिस्टोलिक मर्मर मिलेगा आपको। दिस इज द ओनली कार्डिक एब्नॉर्मलिटी विच विल प्रोड्यूस लेट सिस्टोलिक मर्मर। तो लिखिए इसमें आपको लेट सिस्टोलिक मर्मर मिलेगा, लेट सिस्टोलिक मर्मर, लेट सिस्टोलिक मर्मर। और ये बेस्ट ऑस्कुलेट कहाँ होगा? इसी एरिया पे। इसका मतलब है माइटल एरिया पे 3 आपको मर्मर सुनाई दे सकती हैं। कौन कौन सी? मिड डायस्टोलिक मर्मर, पैन सिस्टोलिक मर्मर और लेट सिस्टोलिक मर्मर। ये चीज क्लियर। अगर आपको सिनेरियो में दिया जाए पेशेंट इज हैविंग लेट सिस्टोलिक मर्मर एट माइटल एरिया, 5 ऑप्शन लिखी हुई हो, तो आपने जस्ट मैच ही करना है ना आपने। तो आप बताएं डायग्राम को रिकॉल करके, कार्डिक साइकिल का नॉलेज अप्लाई करके आप मैचिंग कर लेंगे ना। देखिए एग्जाम के अंदर दोनों चीजें लिखी होंगी। एग्जाम के अंदर यह भी लिखा होगा पेशेंट इज हैविंग लेट सिस्टोलिक मर्मर एट माइटल एरिया, और एग्जाम के अंदर ऑप्शन में आपको सीवियर माइटल वेल प्रोलैप्स भी लिखा हुआ मिलेगा आपको। जस्ट अब मैचिंग करनी है ना, तो कार्डिक साइकिल का कॉन्सेप्ट रिकॉल कीजिए, मैचिंग करके आंसर कर दीजिए। कोई मुश्किल तो नहीं है ना इसमें। आपको अलग से कोई ज़हन करने का तो कोई जरूरत नहीं है। तो चीज़ों को जस्ट आपने कैलकुलेट करना है आपने, ठीक है। तो आपने माइटल वेव को भी अंडरस्टैंड कर लिया। अब हम बात करेंगे पल्मोनिक वेल्व के बारे में। हेडिंग दीजिए पल्मोनिक वेल्व। देखिए आप यहाँ पे मर्मर्स को कैलकुलेट कर रहे हैं, ना कि रिटर्न आप यहाँ पे लिख रहे हैं आप, ठीक है। तो हम डिस्कस करें कैलकुलेशन ऑफ द मर्मर्स इन डिफरेंट कार्डिक एब्नॉर्मलिटीज। और ये मर्मर्स के कैलकुलेशन सिर्फ उसी टाइम पॉसिबल है जब आपको कार्डिक साइकिल कॉन्सेप्ट प्रॉपर हो। तो जब भी कार्डिक साइकिल कॉन्सेप्ट आपका प्रॉपर होगा तो आप इजीली हर तरह की कार्डिक एब्नॉर्मलिटी की मर्मर कैलकुलेट कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे पल्मोनरी वेल्व के बारे में। अब देखिए पल्मोनरी वेल्व पे कौन कौन सी मर्मर्स आ सकती हैं आपके पास? नंबर 1 स्टेनोसिस, नंबर 2 रिगर्जिटेशन और नंबर 3 ओवरफ्लो। ये कुछ होगा ना। अब मुझे बताएं पल्मोनरी वेल्व स्टेनोसिस को पहले सोचें आप। अब देखिए इतनी मैंने मर्मर्स आपको करवाती हैं। अब क्वेश्चन अपने आप से करें और आंसर करें। पहला क्वेश्चन अपने आप से क्या करेंगे? मर्मर प्रोड्यूस कब होगा? तो आंसर क्या होगा? जब ब्लड पास करेगा। फिर सेकंड क्वेश्चन क्या करेंगे? ब्लड कब पास करेगा? जब ये ओपन करेगा। ये ओपन कब करेगा? देखिए इस वेल्व की हम बात करें। अब ये वेल्व ओपन कब करेगा? सिस्टली या डायस्टली में? सिस्टली में।
और सिस्टोलिक, अब अपने यहाँ से क्वेश्चन है किस फेज में? मिड सिस्टोलिक में। तो मर्मर का नाम क्या होगा? मिड सिस्टोलिक मर्मर। देखिए अगर क्वेश्चन का सीक्वेंस उसका आंसर अगर आपको आता है ना तो मर्मर आप इजीली कैलकुलेट कर लेंगे आप, ठीक है। तो सीखेंगे मिड सिस्टोलिक मर्मर। मिड सिस्टोलिक मर्मर, ये बेस्ट ऑस्टोलेट कहाँ होगी? पल्मोनिक एरिया पे, ठीक है। तो अगर आपसे कहा जाए पल्मोनिक एरिया पे अगर आपको मिड सिस्टोलिक मर्मर ऑस्टोलेट हो रही है तो आंसर क्या होगा? और आप जानते हैं मिड सिस्टोलिक मर्मर का सेकंड नेम क्या है? इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर, इसी का सेकंड नेम है इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर, इसी को इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, अब देखिए, अब इसका मर्मर कैलकुलेट कीजिए। पहला क्वेश्चन क्या करेंगे अपने आप से, मर्मर प्रोड्यूस कब होगा? आंसर क्या मिलेगा? जब ये रिगर्जिटेट करेगा। अब आप देखें इसने रिगर्जिटेट करना कब है, सिस्टोलिक में या डायस्टोलिक में? डायस्टोलिक किस फेज में? अर्ली डायस्टोलिक। और जब अर्ली डायस्टोलिक में ये रिगर्जिटेट करेगा तो उसी फेज में सारा ब्लड यहाँ से नीचे आ जाएगा। अब ऐसे नहीं कि मिड डायस्टोलिक में भी लेट डायस्टोलिक में ब्लड आता है, ब्लड है थोड़ा सा वहाँ पे, जैसे ये रिगर्जिटेट कर सारा ब्लड एक दफा नीचे आ जाए तो मर्मर प्रोड्यूस करेगा ना। इस मर्मर का नाम क्या होगा? अर्ली डायस्टोलिक मर्मर। लिखें इसका नाम अर्ली डायस्टोलिक मर्मर, अर्ली डायस्टोलिक मर्मर। तो ये जो अर्ली डायस्टोलिक मर्मर बेस्ट ऑस्टोलेट कहाँ होगी? पल्मोनिक एरिया में, ठीक है। ये आपको पल्मोनिक एरिया पे ऑस्टोलेट होगी क्योंकि आप ये पहले जान चुके हैं, ठीक है। अब लास्ट में है ओवरफ्लो। अब मुझे बताएं कि ये इस पल्मोनिक वेव से ओवरफ्लो होगा कब, सिस्टोलिक में, डायस्टोलिक में? सिस्टोलिक में। सिस्टोलिक किस फेज में? मिड सिस्टोलिक में। तो नाम क्या होगा? मिड सिस्टोलिक मर्मर। तो ओवरफ्लो का मर्मर जो है वो मिड सिस्टोलिक मर्मर, इसी को कहेंगे इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर। और इसी का सेकंड नेम क्या होगा? इसी को कहेंगे आप इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर। और इसी का थर्ड नेम क्या होगा? फंक्शनल फ्लो मर्मर। अब देखना ये कि वो कौन सी दो एबनॉर्मेलिटीज हैं जिसमें यहां से ब्लड वहां ज्यादा जाएगा, ASD और VSD। तो लिखें ASD और VSD। इसका मतलब है इफ समवन इज सफरिंग फ्रॉम ASD एंड VSD तो इनमें फंक्शनल फ्लो मर्मर एट पल्मोनिक एरिया मिलेगा ना। कहाँ मिलेगा आपको? एट पल्मोनिक एरिया, सॉरी पल्मोनिक एरिया। इसका मतलब पल्मोनिक एरिया पे आपको तीन मर्मर सुनाई दे सकती हैं। एक मर्मर मिड सिस्टोलिक मर्मर होगी जिसको आप इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर भी कहेंगे, सेकंड अर्ली डायस्टोलिक मर्मर होगी और थर्ड को कहेंगे फंक्शनल फ्लो मर्मर। इसको भी आप इजेक्शन सिस्टोलिक या मिड सिस्टोलिक मर्मर कहेंगे आप, ठीक है। ये चीज क्लियर होगी आपको? अच्छा, इसमें और इसमें फिर डिफरेंस क्या होगा? ये भी इजेक्शन सिस्टोलिक है, वो भी इजेक्शन सिस्टोलिक है, ये भी आपकी मिड सिस्टोलिक है, वो भी मिड सिस्टोलिक है। फिर डिफरेंस कैसे कैलकुलेट करेंगे? अब वो से देखिए आप, देखिए इसमें VSD के अंदर यहाँ पे पैन सिस्टोलिक मर्मर मिलेगा ना आपको। अगर पैन सिस्टोलिक मर्मर देखिए VSD का जो पैन सिस्टोलिक मर्मर वो कहाँ मिलेगा आपको? एट लेफ्ट पेरिस्टोनल बॉर्डर। अभी लिखेंगे, ठीक है। तो VSD का जो पैन सिस्टोलिक मर्मर वो एट लेफ्ट पेरिस्टोनल बॉर्डर है। और एट द सेम टाइम अगर आपसे कहा जाए पेशेंट इज हैविंग मिड सिस्टोलिक मर्मर एट पल्मोनिक एरिया तो इसको VSD कहेंगे। तो VSD में दो मर्मर मिलेंगे आपको, एक मर्मर यहाँ मिलेगा, एक मर्मर वहाँ मिलेगा। जब ब्लड यहाँ से यहाँ गुजरा तो मर्मर, फिर जब यहाँ से वहाँ गुजरा तब मर्मर प्रोड्यूस करेगा। जब पूरी सिस्टोली में ब्लड यहाँ से यहाँ पे आएगा तो उसको क्या कहेंगे? पैन सिस्टोलिक मर्मर एट लेफ्ट पेरिस्टोनल बॉर्डर। जब यही ब्लड यहाँ से वहाँ गुजरेगा तो कहेंगे आप मिड सिस्टोलिक फंक्शनल फ्लो मर्मर या इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर एट पल्मोनिक एरिया। पॉइंट क्लियर हो गया आपको? यानी कि इसको उससे डिफरेंशिएट करना तो क्या कैसे करेंगे आप? उसके साथ पैन सिस्टोलिक मर्मर नहीं होगा, इसके साथ आपको पैन सिस्टोलिक मर्मर मिलेगा आपको। ये चीज़ क्लियर हो गया आपको? ठीक है। आप पूरी जब आपके पास अब हिस्ट्री और एग्जामिनेशन करते हैं तो पूरे पॉइंट्स सामने रख के फिर आप चीज़ें कैलकुलेट करते हैं ना। देखिए इन दोनों केसेस में मर्मर सेम है ना, इसमें भी मिड सिस्टोलिक, उसमें मिड सिस्टोलिक, इसमें भी इजेक्शन सिस्टोलिक, इसमें भी इजेक्शन सिस्टोलिक, एक ही चीज़ के दो नाम है ना। तो दोनों को जब डिफरेंशिएट करें तो फिर आप देखेंगे किसके साथ पैन सिस्टोलिक मर्मर एट लेफ्ट पेरिस्टोनल बॉर्डर।
तो इस केस में VSD के केस में यू विल हैव पेन सिस्टोलिक मेंबर एट लेफ्ट पैरा स्टेनल बॉर्डर। ठीक है, ये चीज़ क्लियर हो गया आपको। अब हेडिंग दिए मर्मर ऑफ द VSD, मर्मर ऑफ द VSD। अब गौर से देखिए, अपने आप से पूछें VSD का मर्मर प्रोड्यूस कब होगा। आंसर क्या होगा, जब ब्लड यहाँ से यहाँ पे आएगा। तो अपने आप से क्वेश्चन कीजिए, ब्लड यहाँ से यहाँ पे कब आएगा, सिसली या डायस्ली? सिसली। सिसली किस फेज में? अर्ली सिसली, मिड सिसली और लेट सिसली। मर्मर का नाम क्या होगा? तो फिर लिख लीजिए, पेन सिस्टोलिक मर्मर। और आप जानते हैं पेन सिस्टोलिक मर्मर का सेकंड नेम क्या है? इसी को आप हॉलो सिस्टोलिक मर्मर भी कहते हैं। लिख लीजिए, इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज हॉलो सिस्टोलिक मर्मर। इसी को आप हॉलो सिस्टोलिक मर्मर भी कहते हैं। इसको पेन सिस्टोलिक मर्मर भी कहते हैं, इसी को आप हॉलो सिस्टोलिक मर्मर भी कहते हैं। पेन सिस्टोलिक मर्मर और एंड हॉलो सिस्टोलिक मर्मर। ठीक है, अच्छा एक चीज़ मैं आपको समझा दूँ कि आप में से कुछ बच्चे ऐसे हैं जो एक पेज में मुश्किल से 3 to 4 पॉइंट्स इन्फॉर्मेशन मेंशन करते हैं, बड़े खुले खुले नोट्स बनाते हैं। क्या सोच के बनाते हैं कि शो करेंगे बहुत फिराक दिल है, कोई पैसे की कमी नहीं, खुला पैसा है, खुले पेजेस हैं, जितने मर्जी फिर नुकसान देगी। नुकसान क्या देखिए, आपने कोशिश करनी कि आपको जब कोई बुक को देखे तो लगे ये इंतहाई कंजूसी इंसान। कोई आपके नोट्स लेके कहिए इंतहाई कंजूसी, कितने कम स्पेस में इतनी इन्फॉर्मेशन, पूरा लेक्चर एक पेज पे लिख दिया इसने, इतनी स्पेस की बचत की इसने, और करना ऐसे चाहिए। उसकी फ़ायदा बताइए होता है कि एग्ज़ाम से पहले आखिरी जो 20 दिन है उसमें पूरा कोर्स रिवाइज़ करना पड़ता है। तो जितना कॉम्पैक्ट नॉलेज होगा ना उसको रिवाइज़ करने में आसानी होगी। अगर आपने रजिस्टर भरे होंगे ना इतने ज़्यादा, तो आखिरी 20 दिन में जब रिवीजन की बारी है तो रजिस्टर देख के आपको कष्ट पड़ना शुरू हो जाएगी। तो इतने रजिस्टर मैंने कवर करने, और अगर वही नॉलेज से इतने से रजिस्टर पे होगा तो देखते साथ खुशी होगी, अच्छा ये बस ये सारा